हेलो, मैं अर्बन सर्विस कंपनी की टेक्नीशियन हूँ। आज मैं माइक्रोवेव ओवन के साउंड इफेक्ट दिखाऊंगी, जैसे डिंग डिंग या बीप। ये साउंड तब सुनाई देता है जब खाना तैयार हो जाता है। कभी कभी यह साउंड तेज होता है, जैसे मैं ठीक काम नहीं कर रहा। अगर आप बार बार डिंग या ऑटो शट ऑफ की समस्या का सामना कर रहे हैं, तो हमें कॉल करें 9 अरब 1 करोड़ 93 लाख 49,170।